नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनीत कुमार और आप लोग देख रहे हैं आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल स्टडी बूस्टर। हम लोग यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट्स लाते रहते हैं। आप सभी को यहाँ पर जो भी जानकारी दी जाती है वो एकदम सही और सटीक जानकारी दी जाती है। जैसे कि आप लोगों ने आज की वीडियो का थंबनेल देख ही चुका होगा। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एग्जाम डेट से रिलेटेड कि आपका एग्ज़ाम कब कंडक्ट होने वाला है, किस डेट से आप सभी के रिटर्न एग्ज़ाम चालू हो जाएंगे और आप लोग का एडमिट कार्ड कितने दिन पहले और कौन सी डेट से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से दो ही बातें बोलना चाहूँगा। पहली बात तो आप लोग इस वीडियो को पूरे देखें, इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप ना करें। अगर आप लोग वीडियो को स्किप करते हैं तो इसमें आप लोग का नुकसान, आप लोग को समझ नहीं आएगा दोस्तों, फिर आप लोग हमसे कमेंट्स में मत बोलिएगा। और दूसरी बात दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी ऐसे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट्स हमारे चैनल पर सबसे पहले पाते रहें। तो दोस्तों चलिए बिना देर करते आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा, मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप लोग बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो आप सभी के इस टाइम पे फिजिकल चल रहे हैं, जैसे कि आप सबको पता है पीएसटी और डॉक्यूमेंट चल रहे हैं आप सभी के, कि आप लोग आपका जो एग्ज़ाम है कब कंडक्ट होने वाला है और आप लोग एडमिट कार्ड कब डाउनलोड कर पाओगे। तो मैं आप सभी को बताऊँ, जो आप सभी का पीएसटी फिलहाल चल रहा है, इस पीएसटी में मैं आप सभी को बता दूँ, ये जो पीएसटी आप सभी को चलने वाले हैं कम से कम 28 जनवरी तक आप सभी के पीएसटी चलने वाले हैं। और बात करें एग्ज़ाम की, तो ये जो आप सभी का एग्ज़ाम कंडक्ट होने की उम्मीद है, तो मैं आप सभी को बता दूं, ये आप सभी का ये फरवरी के जो आप सभी का लास्ट वीक के अंदर, फरवरी लास्ट वीक के अंदर आप सभी का एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकता है, या फिर आप सभी का मार्च फर्स्ट वीक के अंदर एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकता है। यानी कि आपका जो फरवरी का जो मंथ है उसके लास्ट वीक से पहले पहले आप सभी को नोटिस मिल जाएगा कि आपका कौन सी डेट से आप सभी के एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाले हैं। अगर ये आप सभी का फरवरी लास्ट वीक में आप सभी के एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे तो फरवरी सेकंड वीक के अंदर आप सभी के एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएंगे। सेकंड वीक के अंदर आप सभी के एडमिट कार्ड रिलीज़ होने चालू हो जाएंगे। अगर ये आप सभी का मार्च फर्स्ट वीक के अंदर हुआ तो आप सभी को फरवरी लास्ट वीक के अंदर एडमिट कार्ड आप सभी के रिलीज़ हो जाएंगे और आप लोग देख पाओगे कि आप सभी का सेंटर कहाँ पे है और आपका कौन सी डेट को एग्ज़ाम होने वाला है। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में इतनी जानकारी देना चाहता था। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग हमसे कमेंट में पूछ सकते हो। जैसे कोई भी अपडेट निकल के आती है इसकी एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड और इसके एडमिट कार्ड से रिलेटेड, तो मैं आपके लिए वीडियो लेके आ जाऊँगा और कम्युनिटी या फिर आपको कम्युनिटी टैब में पोस्ट मिल जाएगी। तो मैं दोस्तों आपको इस वीडियो में इतनी जानकारी देना चाहता था। आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पर शेयर करें। और दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी इसी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट हमारे चैनल पर सबसे पहले पाते रहें। तो दोस्तों, मैं आखिरी में बस इतना बोलना चाहूँगा। धन्यवाद।